भी चाहते हैं अपनी हॉनिस्टा एप्लीकेशन पे अकाउंट बनाना, हॉनिस्टा एप्लीकेशन के न्यू न्यू फीचर्स को यूज़ करना, जैसे कि आपने देखा होगा राउंड स्टोरी, या आपने आईफोन की तरह न्यू न्यू फ़ॉन्ट इमोजी का यूज़ करना चाहते हैं, तो आज की वीडियो आप सभी के लिए है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, अपने फ़ोन पे हॉनिस्टा एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। तो अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो आप गूगल पर सर्च करके भी हॉनिस्टा के लेटेस्ट वर्जन को डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाती हूँ। अगर आप देखते हैं यहाँ पे हॉनिस्टा एपी के डाउनलोड, तो आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। आप यहाँ पर से 10.3 के लेटेस्ट वर्जन को भी यहाँ पर से डाउनलोड कर सकते हैं। देन यहाँ पर बैक हो जाऊँगी। बैक होने के बाद मैंने यहाँ पे डाउनलोड किया हुआ है, उसमें मैं अपने अकाउंट को यहाँ पर से क्या कर लूँगी, इनेबल कर लूँगी और लॉगिन कर लूँगी। अपने अकाउंट को डाल लेना है। जैसे कि आपका नॉर्मल इंस्टाग्राम अकाउंट है, उसको भी आप क्या करते हैं, हॉनिस्टा के अकाउंट पे कन्वर्ट कर सकते हैं। सिंपल से आपने क्या करना है, प्रोसेस को कंप्लीट होने देना है, सेव के ऑप्शन में जाना है और प्रोसेस जैसी आपकी यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी तो आपके सामने हॉनिस्टा एप्लीकेशन खुल जाएगी। खुलने के बाद आपने क्या करना है, सारी जो परमिशन मांगेगा सारी परमिशंस को अलाउ करना है। कोई भी परमिशन को अलाउ अगर आप नहीं करेंगे तो आपकी जो वीडियो है और जो आपकी जो यहाँ पे कोई भी आप न्यू न्यू फीचर्स को यूज़ करोगे वो यूज़फुल नहीं हो पाएगा। सेटिंग में जाना है, सेटिंग में जाने के बाद सीक्रेट ऑप्शन में जाना है, यहाँ पे सर्च करना है डेवलपर और उस ऑप्शन को आपने इनेबल कर देना है। बैक होना है, फिर आपने अगेन जाना है, यहाँ पे देखना है राउंड। जैसे आप राउंड लिखेंगे यहाँ पे जितने भी ऑप्शंस आएंगे आपने सभी ऑप्शन को यहाँ पे क्या करना है, इनेबल कर देना है। बैक हो जाएंगे, फिर उसके बाद आपने थीम एंड यूआई पे जाना है। यहाँ पे इमोजी का टाइप आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो इमोजीज आपको देखने को मिल रहे हैं आप इनको यहाँ पर से क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। और ऐड टू फॉन्ट में जाके आप यहाँ पर से कोई भी फॉन्ट को यहाँ पर से ऐड भी कर सकते हैं। इस तरीके से अगर आपने कोई भी फ़ॉन्ट को ऐड करना है तो आप यहाँ पर जाकर क्या करेंगे, जल्दी से अपने उसमें फ़ॉन्ट को डाउनलोड कर लेंगे। जैसे मैंने यहाँ पर किया है, अगर मैं इसको लगाना चाहूँगी तो मैं यस का ऑप्शन में क्लिक करूँगी। डार्क मोड और लाइट मोड का ऑप्शन भी आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। आप यहाँ पर लाइट मोड, डार्क मोड यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। देन प्राइवेसी वाले ऑप्शन में जाएंगे तो यहाँ पर आपको गोस्ट मोड का ऑप्शन मिलता है। अगर आप यहाँ पे इनेबल कर देते हैं तो आप किसी की भी स्टोरी या किसी की भी चैट या किसी की भी लाइव में जाते हैं तो उसको बिल्कुल भी पता नहीं चलता है कि आपने उसकी लाइव को क्या किया है, लाइव उसकी स्ट्रीम को आपने वहाँ पे शो किया या देखा है। उसके बाद अगर आप ऐप आइकन में जाएंगे तो अपने हॉनिस्टा एप्लीकेशन को आप किसी में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके फ्रेंड्स को बिल्कुल भी नहीं पता चले कि आपने अपना हॉनिस्टा किस नाम से रखा है, फॉर एग्जाम्पल मैं ईमेल के नाम से रखूँगी और ओके कर दूँगी। मैं बैक हो जाऊँगी तो आप जैसे मेरा हॉनिस्टा ईमेल के नाम से खुलेगा, किसी को बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि मैंने अपना जो हॉनिस्टा है वो ईमेल के थ्रू रखा है। देन अगर मैं कोई भी रील है, फॉर एग्जांपल ये रील है, उसको अगर मैं स्टोरी पे लगाऊंगी, लोडिंग का ऑप्शन कंप्लीट होने दूंगी, देन आप देख सकते हैं सारी परमिशन को अलाउ कर लूँगी। अलाउ करने के बाद अभी आपको यहाँ पर ये प्रोसेस नहीं देखने को मिले, राउंड देखने को नहीं मिल रहा। आपने क्या करना है, इस तरीके से रिफ़्रेश करना है। फिर रिफ़्रेश करके अगेन आपने क्या करना है, अपने हॉनिस्टा एप्लीकेशन में जाना है। 2-3 बार इस प्रोसेस को कंप्लीट करना है क्योंकि एक्टिव होने में थोड़ा टाइम लगता है। तो अगर आपकी यहाँ पे प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुई है तो दोबारा भी आप यहाँ पर से क्या कर सकते हैं, इनेबल कर सकते हैं। देख सकते हैं कि आपका दूसरे टाइम पे क्या हो गया, मेरा यहाँ पे राउंड स्टोरी लग चुकी है। उसके बाद अगर मैं जैसे डालूँगी यहाँ पे लाइक दिस वीडियो, मैंने डाला। उसके बाद मैंने अगर कोई भी एक इमोजी यहाँ पे अगर मैं अपना लगा देती हूँ तो गाइस अगर आप इसके फ़ॉन्ट को अगर चेंज करना चाहते हैं ना तो आपके सामने यहाँ पे बहुत सारे नए नए जो फ़ॉन्ट हैं आपको ये देख सकते हैं। आप इस तरीके का अलग अलग फ़ॉन्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो आप इस तरीके के फ़ॉन्ट को यहाँ पे इनेबल कर सकते हैं। और गाइस ये फ़ॉन्ट बहुत प्यारा लग रहा है तो आप यहाँ पे इस फ़ॉन्ट को यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़ आपको ये ट्रिक कैसी लगी मुझे कमेंट पे बताना। और अगर आपको और भी वीडियोस चाहिए, अगर किसी न्यू टॉपिक पे चाहिए तो उसके लिए भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में उसी टॉपिक पे लेकर आऊँगी। तो आज की वीडियो पे इतना ही, मिलती हूँ जल्द ही आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय। और मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट को भी फॉलो कर लीजिए।